Good evening everyone. Today we are going to start our revision chapter, and in this class we are going to revise our chapter that is about nutrition in animals. So first of all we will talk about the nutrition, then we will discuss about the steps which are going to take place during this process. So what is nutrition? It is the process like whatever we eat, जो भी हम फूड ले रहे हैं, हमारी बॉडी उस खाने को कैसे यूटिलाइज कर रही है. सो वी डिफाइन न्यूट्रिशन एज यूटिलाइजेशन ऑफ अवर फूड. इट्स द प्रोसेस बाय विच फूड इज यूटिलाइज्ड इन अवर बॉडी. सो फॉर दिस न्यूट्रिशन टू हैपन, न्यूट्रिशन का प्रोसेस हमारी बॉडी में होने के लिए these steps are important. What are these steps? First one is nutrition, second is digestion, third one is absorption, fourth one is assimilation, and fifth one is digestion. So first step is ingestion. What is ingestion? Ingestion is the intake of food. हम खाने को हमारी बॉडी में किस तरीके से लेकर जाते हैं, हमारी बॉडी में खाना कैसे जाता है. Intake of food is ingestion. And for intake of food, our body is having some specific organs like our mouth. In our mouth, we are having teeth, we are having tongue, we are having salivary glands, and these three comprises our buccal cavity. हमारी पूरी buccal cavity जो है, इसमें हमारे teeth हैं. There are different types of teeth, tongue and salivary gland. So what is the function of teeth? Whatever food we are having, जो भी हम खाना खा रहे हैं, teeth helps in the chewing. ठीक है, हमारे teeth क्या करते हैं, उस खाने को chew करने में help करते हैं. And salivary gland, what is the function of salivary gland? It secretes a secretion called as saliva. अब अपने माउथ में एक watery, एक ट्रांसपेरेंट सा फ्लूइड होता है हमारे माउथ में, दैट इज saliva, which is produced by the salivary gland. Third organ is tongue. Tongue is a muscular part in our buccal cavity, and it helps in the mixing of chewed food with saliva. Saliva और खाने को मिक्स करने में tongue हेल्प करता है. And the second function of tongue is to swallow food. Now swallow food, ये टर्म मैंने एक टर्म यूज की है swallow. तो जैसे ही खाना हम swallow करते हैं वो कहाँ पहुँचता है, फूड पाइप में. And this food pipe is also called as esophagus. ये esophagus हमारे माउथ, जो हमारी बक्कल कैविटी है, it connects it to the stomach. So food reaches to the stomach from mouth with the help of the esophagus. So next step is the digestion. What is digestion? Digestion occurs in the stomach. हम यहाँ तक पहुँचे हैं, आप डायग्राम को देख सकते हैं. हम स्टमक तक पहुँचे हैं एसोफेगस की मदद से, फूड पाइप की हेल्प से. तो नेक्स्ट स्टेप हमारा जो डाइजेशन है वो कहाँ स्टार्ट हो रहा है, स्टमक में स्टार्ट हो रहा है. स्टमक में हम डाइजेशन में बोल तो रही हूँ कि स्टमक में डाइजेशन हो रहा है, लेकिन कंप्लीट डाइजेशन स्टमक में नहीं होती है. डाइजेशन स्टार्ट्स इन स्टमक एंड इसका जो एंड है वो कहीं और होता है. कहाँ होता है, दैट विल रिवाइज, वी आर गोइंग टू रिवाइज दैट आल्सो. स्टमक में देयर इज द प्रेजेंस ऑफ सम एंजाइम्स एज वेल एज HCl. एंजाइम्स हेल्प करते हैं खाने की डाइजेशन में. एंड HCl क्यों प्रेजेंट है? HCl का फंक्शन है टू किल द बैक्टीरियाज विच आर प्रेजेंट इन द फूड. अगर खाने में कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म या कोई बैक्टीरिया की प्रेजेंस है, HCl उसको किल करने में हेल्प करता है. एंड जो स्टमक का जो वॉल है, इनर वॉल ऑफ द स्टमक, इट प्रोड्यूसेस सम एंजाइम्स विच ऑल्सो हेल्प इन द डाइजेशन ऑफ फूड. सो डाइजेशन स्टार्ट हुआ. नेक्स्ट स्टेप इज एब्जॉर्प्शन. एब्जॉर्ब कर लेना, और वो जो एब्जॉर्ब हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन में. दैट मीन्स नाउ द फूड विल रीच टू दी स्मॉल इंटेस्टाइन. अब स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या हो रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन में भी कुछ अपनी स्क्रीशंस रिलीज करता है स्मॉल इंटेस्टाइन. इनर वॉल ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन भी कुछ स्क्रीशंस क्रिएट करता है along with the juices. कौन से juices? जो गॉल ब्लेडर और पेनक्रियाज जूस क्रिएट करता है. गॉल ब्लेडर एंड पेनक्रियाज both releases the juices which are received by the small intestine.
सो अब स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या क्या प्रेजेंट है, जूसेस जो कि गॉल ब्लैडर और पेनक्रियास से मिल रहा है। अलॉन्ग विद दीज इंटेस्टाइन अपने भी कुछ एंजाइम्स प्रोड्यूस करता है जो खाने की डाइजेशन में हेल्प करता है। तो स्टमक में तो डाइजेशन अभी कंप्लीट नहीं हुई थी, फर्दर डाइजेशन जो है खाने की वो स्मॉल इंटेस्टाइन में कंप्लीट हो रही है। सो स्मॉल इंटेस्टाइन में खाना जो है, जो खाने की जो कंप्लीट डाइजेशन हो रही है उस खाने का एब्जॉर्प्शन हो रहा है। वो एब्जॉर्प्शन किस तरीके से हो रहा है, जो स्टमक की इनर वॉल है उसमें फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स है एंड दीज फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स आर कॉल्ड एज विलाई। दीज फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स आर कॉल्ड विलाई। तो विलाई का क्या फंक्शन है, ये विलाई जो है ये ब्लड वेसल्स के साथ कनेक्टेड होती है। सो ब्लड वेसल्स के साथ कनेक्टेड होने का मतलब है ब्लड की प्रेजेंस है। So that means whatever the food is digested is absorbed by the blood with the help of these villi। अब villi की प्रेजेंस क्यों है, ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर में क्यों है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर में इसलिए है ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा सरफेस एरिया प्रोवाइड कर पाए फॉर द एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड। सो एब्जॉर्प्शन इज कंप्लीट इन स्मॉल इंटेस्टाइन। नाउ द assimilation। Assimilation is the second last step where the absorbed food is utilized by the body। It is utilized by the body, या हम ये भी कह सकते हैं ब्लड स्ट्रीम में एब्जॉर्ब न्यूट्रिएंट्स जो हमारे आफ्टर डाइजेशन जा रहे हैं वो पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं एंड आफ्टर ट्रांसपोर्टेशन दे आर यूटिलाइज्ड बाय आवर बॉडी। नाउ द लास्ट स्टेप इज द digestion। इन digestion द अनडाइजेस्टेड फूड, जो खाना बच गया है जो डाइजेस्ट नहीं हो सकता, वो कहाँ पहुँचता है, लार्ज इंटेस्टाइन में। एंड लार्ज इंटेस्टाइन में what happens, the water is absorbed from the undigested food और वाटर की एब्जॉर्प्शन के बाद वो अनडाइजेस्टेड फूड कहाँ स्टोर रहता है, रेक्टम में। And this rectum is connected to anus। This rectum is connected to anus। तो हम ये कह सकते हैं जो लार्ज इंटेस्टाइन है इनके एंड में दो पार्ट्स हैं, रेक्टम एंड एनस। व्हाट इज द फंक्शन ऑफ रेक्टम, रेक्टम में अनडाइजेस्टेड फूड जो खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा है उस खाने की क्या हो जाती है, वाटर की एब्जॉर्प्शन हो जाती है उस खाने में से, और रेक्टम में वो खाना क्या रहता है, स्टोर्ड रहता है। और स्टोर्ड रहने के बाद रेक्टम की एनस की हेल्प से वो हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाता है। यानी कि जो खाना डाइजेस्ट नहीं हो पाया है उसका रिमूवल हमारी बॉडी में से नेसेसरी है एंड फॉर द रिमूवल ऑफ अनडाइजेस्टेड फूड टेक्स प्लेस विद द हेल्प ऑफ एनस। So this was all about the nutrition in plants and how digestion takes place in our body. In the next class we'll discuss the other subtopic. Till then, have a nice day. We are going to discuss, I'll ask you some questions also on WhatsApp. So try to answer those questions as well as practice the digestion in human, the diagram of digestion in human, what all organs are involved in the process of digestion. Thank you.